Hello everyone, welcome to Kelvin's Topper Speak. My name is Tarandeep Singh and we are here with Shivam Awasthi, who scored 95.3% in CBSE Class 12th. Let's see what he has to say on this. What's your name, beta, and from which batch of Kelvin you are? Sir, my name is Shivam Awasthi and I am from Apex Engineering batch of year 2018 to 2020. Shivam, our heartiest congratulations to you for scoring 95.3% in CBSE Class 12. Thank you, sir. We are very proud of you, beta. So, how was the reaction when the result check kiya to? Sir, first of all, site got blocked. So, I was in class group. Everyone was very excited. Ki matlab kya hoga, kya hoga. So was I. But then I saw result. I was very calm. Ki chalo. Oh yeah, because I aimed for 95 and I got above than that, so I was satisfied. That's great. So result pehle kisne check kiya? Aapne check kiya ya kahi aur se pata laga? My teacher checked that. Okay, so unhone aapko bheja result, right? Yeah, she when I got the message, I got 95.6%. I was okay. That's great. So, जब result आया था, तो सबसे पहला reaction क्या था? Like, ठीक है, वो तो clear है कि एक expectation था, उतना ही हो गया. But internally, how you felt? I was feeling very calm and satisfied because my mother was happy and everyone in my family was very happy, and that was enough for me कि सब खुश हैं. That's great. तो जस्ट टेल अस शिवम, कैसे किया ये, मतलब कैसे टाइम मैनेज किया? 12th बोर्ड बहुत बड़ा स्टेप होता है, राइट? बहुत लगता है कि नहीं, बहुत बड़ा रिस्पांसिबिलिटी है. कैसे टाइम को मैनेज किया स्टडीज के साथ, और कोई अलग से स्ट्रेटजी फॉलो करी? क्योंकि 95 चाहिए थे, उतने ही आ गए. यस सर. तो कोई स्ट्रेटजी फॉलो करी? ये इट इज नॉट ओनली अबाउट द 12th क्लास, इट्स आल्सो डिपेंड ऑन 11th, बिकॉज़ 11th एंड 12th आर two very important years in a student life. So in 10th class it is very different. So 11th mein jaise bacche kafi demoralized ho jate hain kyunki results down chal jaate hain. So first thing that ki 12th hamare 11th pe depend karti hai. Correct. So if we got to understand how can we manage 11th class and how can we tackle all the problems, then 12th will be very smooth. It's very easy to score 90 above if we understand the game. So the base is of all about 11th, right? Yes. If you are getting low score in 11th, so you don't have to be demoralized. You just have to figure out what best you can do, right? Yes, sure. So that, because it will only help you score in 12th class. So agar 11th mein acha aaya score hai na, aur nahi bhi even, but agar aapne concept clear kar liya aur 12th mein agar aapne badhiya kar diya to ho jayega. Sure. That's great. So, अभी आगे का क्या plan है? क्या करने वाले हो आगे? Sir, I am preparing for IIT JEE exam. So, I am willing to take admission in IIT Delhi or IIT Bombay. That's great. So, engineering जो किया आपने, एक बार बताओ जरा कि engineering का कहाँ से आया, कि engineering करना है? Sir, actually in 10th class, I was scoring very good marks in maths and science, and I had keen interest in physics also because सब कुछ प्रैक्टिकली होता है, सब दिखता है कि सामने हर चीज में फिजिक्स लग रही है. तो दैट इज वेरी फैसिनेटिंग फॉर मी, सो आई चोज साइंस स्ट्रीम एंड देन. दैट्स ग्रेट. सो टेल अस शिवम की हाउ केल्विन हैज हेल्प्ड यू आउट, लाइक हमने कितना कंट्रीब्यूशन किया एक्चुअल में? यस सर, श्योर. इन माय ओपिनियन सर, हार्ड वर्क हर स्टूडेंट करता है, बट एक नेसेसरी चीज होती है डायरेक्शन. So Kelvin gave me that, कि किस direction में hard work करना है. Right, obviously, the सही जगह पर hard work करना is important, right? So they taught me not only math, physics, chemistry. It's not only about that. They also taught me to how to put my hard work in right direction and just how to get best from it. How parents supported actually in this journey? Sir, I am a single parent child. My father passed away very long ago. So my mother helped me in she is just awesome. Because she always just like, jo karna hai kar le, main support karungi.
करेक्ट करेक्ट परफेक्ट। सो जब पढ़ाई करते थे तो ऐसा होता होगा कि 12th में होता है ना, डर लगता है कि यार 10th तो हाँ चलो हो गया इजीली, और हाँ 11th में स्कोर वैसे ही कम जाता है, तो 12th बोर्ड एग्जाम है, बहुत बड़ा स्टेप है। तो क्या इस पूरे 2 साल में या जब एग्जाम की तैयारी कर रहे थे कुछ डर सा महसूस हो रहा था? सर, 11th में आई वॉज वेरी अफ्रेड ऑफ द एग्जाम्स, बिकॉज सब कुछ एक साथ मैनेज नहीं हो पाया, बिकॉज जेई के प्रिपरेशन प्लस सीबीएसई के एग्जाम, सो इट वॉज हार्ड इन द 11th, बट इन 12th इट वेंट वेरी स्मूथली बिकॉज आई गॉट टू अंडरस्टैंड द प्रोसीजर्स. राइट परफेक्ट। अच्छा एक और भी होता है कि सब लोग कहते हैं कि जो टॉपर्स होते हैं जिनके 90-95 आते हैं तो वो लोग क्या करते हैं, सिर्फ बुक वॉर्म होते हैं, वो सिर्फ नहीं में घुसे रहते नहीं हैं। तो आप ऐसा क्या करते थे जो आप बताना चाहते हैं कि इसके अलावा भी आप कुछ करते थे पढ़ाई के अलावा? यस सर, मैं क्रिकेट भी खेलता था, फोन में पबजी भी खेलता था, और मैं बाइकिंग के लिए भी जाता था फ्रेंड्स के साथ. तो मतलब जितने भी अच्छा अपना मूड फ्रेश करने के लिए, चाहे आउटडोर गेम्स हो या एक्सरसाइज हो, सब करता था मैं. दैट्स ग्रेट। बस ये है कि हाँ जब पढ़ाई कर रहे हैं तो 100% सब कंसंट्रेटिंग के साथ हाँ होना चाहिए। फोकस होना चाहिए, खेल रहे हो तो खेल पे हाँ फोकस करो और पढ़ रहे हो तो पढ़ाई पे कर लो, तो कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होनी चाहिए। कोई आसपास डिस्ट्रैक्शन नहीं होनी चाहिए. ओके तो अभी जो आपके जूनियर्स हैं ठीक है, जो अभी 12th का बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, उनके लिए कोई एक ऐसा मैसेज जो आप देना चाहते हो? यस सर श्योर. 12th बोर्ड्स के जो भी स्टूडेंट्स हैं उनको एक मैसेज है कि अपने दिल की सुनो सबसे पहले, किसी के बहकावे में नहीं आना है कि कौन क्या कह रहा है, अब ये कर लेना अब वो कर लेना, तो कंफ्यूज हो जाओगे. सबसे बेस्ट चीज़ है अपने दिल की सुनो, तुम क्या पैशन है किस चीज़ में, सक्सेस तो मिल ही जाएगी. पहले अपना पैशन परस्यू करो, और स्टडीज अगर पैशन है आपका तो बिल्कुल तुम वही करो, सब मिलेगा तुम्हें जो भी करना है, और कभी डिस्ट्रैक्ट मत हो. लाइक समवन सेड कि जस्ट फॉलो योर इंट्यूशंस, दे नो वेयर यू वांट टू बी, राइट? तो यही है कि अपने एग्जैक्टली इंट्यूशंस को फॉलो करो, आपके यस सर इंट्यूशंस को सेल्फ रिजर्व करो, उनको देखो कि वो क्या चाहते हैं। यस अगर सर उसको फॉलो कर लिया तो यू विल बी सक्सेसफुल इन दैट फील्ड, राइट? चाहे वो कोई भी फील्ड हो, ऑब्वियसली नॉट इन द एजुकेशन ओनली, यू कैन बी क्रिएटिव इन एनी फील्ड। तो इट्स यस सर इंपॉर्टेंट कि यू मस्ट फॉलो योर पैशन, राइट? तो That's great conversation, Shivam. Thank you थैंक so यू much सर for joining us, right? And congratulations once again, and all the best थैंक for यू the सो मच future, सर beta. Thank you थैंक so यू much, सर beta. Thank you so much. Bye. ओके सर थैंक यू.